यार बटेरों की केज में जर्दी वाले मिक्सचर को डालने के बाद मैंने सोचा कि अब पहले लव बर्ड्स को ये मिक्सचर डाल देते हैं। इस वजह से जैसे मैं इनके केज के पास गया ना इनकी केज को खोलने के लिए, तो इनका केज खुल नहीं था रहा। इस वजह से मैंने मिक्सचर को एक साइड पर रख दिया। फिर मैंने इनकी केज के दरवाजे खोला तो ये आसानी से खुल गया था। उसके बाद यार मैंने कहा इनको ना किसी ऐसी चीज़ में मिक्सचर डाल देता हूँ ताकि इनका दूसरा दाना जो है वो उस मिक्सचर के साथ मिक्स ना हो जाए। फिर मैंने यहाँ केज के बाद दो कोलियाँ रखी थी, उनमें से मैंने एक कोली उठाई तो उसकी कंडीशन ऐसी थी कि इसमें मैं ये मिक्सचर नहीं था डाल सकता। इस वजह से मैंने कोली वापस रख दिया और मैंने फिर सोचा कि यार इस शापर को ना इनकी केज में ऐसे ही रख देते हैं। पहले मैंने इनके केज में ये शापर रखा है, एकदम मुझे ख्याल आया कि यार ये वाला जो बजी पैरेट है ना जो इनके केज के साथ वाले केज में है, ये अक्सर जब भी मैं दाना पानी वाली कोली लगाता हूँ ना ये उसी टाइम इसको खाने या पीने आ जाता है। तो पहले मैंने कहा ये वाला मिक्सचर जो है ना इसके केज में रख के देखता हूँ कि ये पैरेट्स इसको खाते भी हैं कि नहीं। जैसे मैंने मिक्सचर वाला शापर है इसके केज में रखा ना तो ये तो अपने डंडे पे बैठा